दोस्तों, हमारे पास एक सामने पेशेंट बैठी हुई हैं जिनको डायबिटीज़ था, मोटापा था, प्लस सुस्ती बहुत थी इनको। तो इनको दवा दिया मैंने 2 महीने के। इस 2 महीने में करीब का 8 किलो वज़न घट गया है, शुगर नॉर्मल आ गया है और सुस्ती दूर हो गई है। तो हम उनसे पहले पूछेंगे कि इनको जो है इस दवा से क्या फ़ायदा हुआ है और फर्दर वेट लॉस कैसे करेंगे, बात करेंगे हम लोग। चलो आप बताइए दवा से क्या फ़ायदा होगा, इसको लीजिए। ऐसी मेरे को पहले मेरा वेट बहुत ज़्यादा था और सुस्ती भी बहुत ज़्यादा थी, शरीर टूटा हुआ रहता था ऑलवेज़, और ऐसा लगता था कि मैं हमेशा लेटी ही रहूं। लेकिन अब मेरे को दवाइयों से काफ़ी फ़र्क पड़ा है 2-3 महीनों में, और मैं आपके पास करीबन 6-7 महीने से आ रही हूँ रेगुलर। तो अब मेरा वेट भी रिड्यूस हुआ है। 102 पर मैं आई थी और इस समय मेरा 94 आ रहा है वेट। हाँ। सुस्ती क्या मतलब, सुस्ती क्या है? सुस्ती मतलब गिरा हुआ शरीर रहता था, चक्कर रहता था मेन हेड में बहुत ज़्यादा, और सर घूमता रहता था, और हाइपरटेंशन भी था मुझे, और अब बीपी मेरा नॉर्मल है। हाँ जी। बीपी कोई दवाई नहीं है? नहीं, बीपी है, टेल्मा एच लेती हूँ मैं सर। हाँ जी। तो क्या और वेट कम करना चाहती है? तो देखिए सुन लीजिए, हमने अब लास्ट जब मेरे को आए थे यहाँ पे तो 2-3 चीज़ देखा था मैंने आपको। शुगर कंट्रोल था ही नहीं था आपके अंदर। साथ में क्या है कि आपको अंदर जो है एक तो एनर्जी कमी थी, दूसरा आपके अंदर एक ब्रेन में केमिकल होता है सीरोटोनिन केमिकल कम थी। तो जब भी ब्रेन में सीरोटोनिन केमिकल कम होता है तो बॉडी के अंदर लेथार्जीनेस, लो मूड, काम करने मन नहीं करना, सुस्ती, पॉजिटिव फीलिंग, ये सब फीलिंग आती है। उसकी दवा दी थी मैंने आपको, उससे आपको आराम मिला है। साथ में आपको कुछ खराटे भी लेते थे क्या आप? हाँ, स्नोरिंग बहुत ज़्यादा। आपके अब बेटा अब खराटे कैसे हैं? बहुत कम होता है बाय चांस। पहले खराटे कम हो गए। तो क्या जब भी वेट ज़्यादा होता है तो आदमी खराटे बहुत लेता है। तो जब भी खराटे लेता है तो बॉडी को ऑक्सीजन कम मिलता है। रात ऐसे करें तो खराटे से ऑक्सीजन कम मिलता है, जिसके बॉडी में सुस्ती ये सब दिक्कत आती है। तो हमने गोली लिखी थी, जो ये 100 गोली लिखी थी नंबर अलर्ट वाली। इससे आपको बॉडी अलर्टनेस आई, सुस्ती दूर हुई, आपने वेट कम किया। अगर चाहते खराटे परमानेंट ठीक हो तो और वेट कम करना हम लोग को। तो आज हम बातें करते हैं वेट फर्दर कैसे कम किया जाए। तो मैं 2 काम करूँगा। तो मैं आपको गोली चेंज करूँगा। मैं एक 2 गोली बड़ी सी एक आई हुई है जो शुगर भी कंट्रोल करती है, वेट भी कम करती है। हमारे पास 2-3 दवा थी जो वेट जो काम करती है। तो मेटफॉर्मिन शुगर भी कम कर, वेट कम करती है, ऑलरेडी दे रखा मैंने। एक गोली आती है SGLT2 इनहिबिटर्स, डेपाग्लिफ्लोजोन, एम्पाग्लिफ्लोजिन एंड कैनाग्लिफ्लोजिन। 3 तरह आती ड्रग्स आती हैं जो शुगर भी कम करती हैं, वेट भी कम करती हैं। प्लस सिमिलर एक GLP रिसेप्टर एगनिस्ट गोली दवा आती है, वो भी वेट भी कम करती है, शुगर भी कम करती है। वो दवा ऐड करेंगे आपको। प्लस डाइट हमने आपको शायद बता रखा है आपको डाइट में। आप सब डाइट बताएं, डाइट क्या लेते हैं उसको डिस्कस पर चेंज करूँगा मैं। तो लीजिए आप डाइट क्या, ब्रेकफास्ट में क्या लेते हैं? ब्रेकफास्ट में मैं मोस्टली ज़्यादातर ब्रेड लेती हूँ या फिर रस लेती हूँ, टोस्ट। कितने ब्रेड में लेती हूँ 2 से 3। उसको ब्रेड को आप करिए 1 + हाफ, 1.5 ब्रेड करिए आप। अच्छा, 1.5 ब्रेड। उसको कम करके, जी। है ना। और लंच क्या लेते हैं? लंच में 2 रोटी और दाल या सब्ज़ी। रात को भी यही होता है, 1 से 1.5 रोटी। एक्सरसाइज क्या करती हैं आप? एक्सरसाइज मैं फ़िटनेस पे जाती हूँ, तो वहाँ पर मैं 1 घंटा डेली ही करती हूँ। मतलब 5 दिन होता है, मंडे टू फ्राइडे। सैटरडे संडे हमारा ऑफ होता है। तो मीठा नहीं खाती हैं? मीठा बहुत कम खाती हूँ, मतलब कहीं से बाई चांस स्पेशल नहीं लेती। सुन लीजिए, हम लोग अब आपकी तबीयत ठीक हो चुकी है, तब अब नेक्स्ट हम लोग करेंगे टू क्योर डायबिटीज। आज से हम लोग 6 महीने जुट जाते हैं। अगर आपने डायबिटीज फर्दर 7-8 किलो वेट कम कर लिया तो डायबिटीज खत्म, खराटे खत्म और बीपी भी खत्म हो जाएगा। क्या होता है कि जब वेट कम करते हो तो हर हमारे मसल्स के अंदर, लीवर के अंदर इंसुलिन रिसेप्टर होते हैं, जहाँ पे इंसुलिन जाके बाइंड करके ब्लड शुगर को ब्लड से निकाल के टिश्यू में डालती है, वहाँ यूज होता है। तो जब फैट आता है तो फैट उस इंसुलिन रिसेप्टर पे फैट आ करके इंसुलिन बाइंड नहीं होने देता है। अगर वेट कम करोगे तो उस रिसेप्टर, जितने एक्स्ट्रा रिसेप्टर होंगे उस पर इंसुलिन से फैट हटेगा तो इंसुलिन असर कई गुना बढ़ जाता है। तो आप डाइट क्या करो, सुन लो। 1 ब्रेड डाल लो, 1 ब्रेड रहे, एक
अंदाजन जो वाइट ब्रेड, ब्रेड वाइट का तो कौन सा खाते हो? आटा ब्रेड। आटा ब्रेड। तो एक ब्रेड अंदाजन एक रोटी बराबर होती है, जान लो। ठीक है। हाँ, कैलोरी वाइज। तो आइडियली आपको एक रोटी ब्रेड लेना चाहिए। बाकी थोड़ा पे अगर आप प्रोटीन बढ़ाएं, प्रोटीन में जो लोग वेजिटेरियन हैं वो स्प्राउट ले लें, न्यूट्रिला ले लें, सोया बड़ी आती है, इसके बाद उसकी सोयाबीन पनीर भी आता है वो ले लें, या प्रोटीन पाउडर भी आज लेते हैं यहाँ पे, प्रोटीन पाउडर आता है, इसके बाद थ्रेप्टिन प्रोटीन पाउडर आता है, वो 2 चम्मच लेते हैं। जो लोग अंडे खाते हैं वो 2 चम्मच, 2 अंडे बता रहे 2 की बात, जो अंडे खाते हैं वो 2 वाइट एग खाते हैं, तो 2 अंडा वाइट एग बिना येलो निकाल के एक रोटी बराबर जाता है। तो प्रोटीन बढ़ाना होता है हम लोग, और कार्ब घटाना होता है। तो प्रोटीन जब खाओगे तो एक तो शुगर नहीं बढ़ेगा उससे, दूसरा पेट बराबर रहता है। कार्बोहाइड्रेट क्या आपने खाया, मान लो 3 ब्रेड खा लिया आपने, अब 2.5 घंटे भूख फिर लग जाएगी। जब प्रोटीन खा लोगे, आप स्प्राउट खा लो तो भूख नहीं लगेगी। प्लस साथ में सलाद, तुम ब्रेकफास्ट में सलाद खाओ। नॉर्मली अधिकांश लोग ब्रेकफास्ट सलाद ही खाते हैं, पर जो लोग वेट कम करना चाहते हैं वो ब्रेकफास्ट में सलाद लें। तो डाइजेस्ट हो जाती है ब्रेकफास्ट में सैलेड? भाई सवाल, हम चाहते डाइजेस्ट ना हो। अच्छा। हम चाहते सुबह खाया हमने और शाम तक, तुम्हारे लिए बेटा, तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है ये। इसको भी दिखाना डॉक्टर। हाँ, हम चाहते शाम तक पेट भरा रहे हमारा। जो लोग मोटे लोग एक्स्ट्रा फैट से बॉडी एनर्जी बना लेती है। सो लंच में भी आप 1 रोटी करें, दाल 2 रोटी बढ़ा लें, या तो फल बढ़ा लें। रात को क्या लेती हैं, रात को क्या लेती हैं आप? रात को भी रोटी ही लेते हैं। तो वहाँ भी 1 रोटी, स्प्राउट। अब बढ़ाना क्या, स्प्राउट बढ़ाना, प्रोटीन बढ़ाना आपको। ठीक है। दूध, स्किम मिल्क लो। जी, स्किम मिल्क लाते हैं। हाँ, तो जो होता है हाँ, टोन वाला है। नहीं उसके नीचे, टोन के नीचे डबल टोन आता है। अच्छा, एक डबल। आप समझते नहीं तो सुन लो भाई, देखो टोन के पर 100 ml में अराउंड 3 ग्राम फैट होता है, फिर डबल टोन में 1.6 ग्राम फैट होता है, और स्किम मिल्क में 0.6 ग्राम फैट होता है। या आप मट्ठा भी ले सकते हैं, मट्ठे में बहुत कम फैट होता है। तो आप इन सब से अपना भूख को मारें। प्लस फ्री फूड, बोला फ्री फूड क्या होते हैं? खीरा, मूली, सलाद पत्ती, ब्रोकली, जितनी मर्जी खाओ। और बीपी नहीं है तो डाइट कोक, डाइट पेप्सी खूब खाओ, इससे वेट नहीं बढ़ता है, ना शुगर बढ़ता है। इस तरह करके प्लस आप 1 घंटे एक्सरसाइज करो, अच्छी बात है, थोड़ा और एक्सरसाइज बढ़ाओ थोड़ा सा। शाम को, सुबह घर के अंदर सीढ़ी चढ़ो, आप ब्रश करते वॉक करो, वेट कम करो, डायबिटीज खत्म हो जाएगी आपकी, और आपको खराटे भी खत्म हो जाएंगे। ठीक है, तो जब वेट कम होगा तो आप इवन बेटर फील करोगे आप। तो आज आपको मैं एक शुगर दवा चेंज कर, ऐसी दवा लिख रहा हूँ जो शुगर भी कम करे, वेट कम करेगा, प्लस कुछ वेट कम की दवा ऐड कर रहा हूँ आपको मैं। तो आज से हम लोग ऑपरेशन वेट लॉस स्टार्ट करते हैं।